पूछो जाना है? छोड़ दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, उसके मम्मा के पास जाने दो उसको। जाने दो, मार काट लेगी। जाने दो बाबू उसको। अभी अभी फोटो देखनी है। छोड़ दो उसको, जाने दो। अभी ये फोटो देखनी है। फोटो नहीं देख रही, उसको जाने दो। जाने दो बेटा, वो नहीं तो काट लेगी अभी। छोड़ दो, बोलो कल आना। भागो। वो आते नहीं